दिल्ली की पुरानी गलियों में, जहां हवा में जामुन की महक और चाय की भाप घुली रहती है, रहता था शिव। उम्र के 30वें पायदान पर खड़ा, साइकिल पर चिट्ठियां बांटता। उसके कंधे पर हमेशा लिफाफों का पुलिंदा बस्ता लटका रहता, लेकिन हार्ट में एक ऐसा पैगाम कैद था जो कभी डाकघर की लाइन में नहीं लगा। बचपन से अनाथ, शिव ने जिंदगी को चुपचाप सहा था। पिता की पुरानी डाकिया की नौकरी ही उसका सहारा थी। वो मानता था पैगाम पहुंचाना उसका फर्ज है, चाहे वो किसी का हो या उसका अपना। पड़ोस की मस्जिद वाली गली में पलक की किताबों की दुकान थी। पलक, जिसकी उम्र शिव जितनी ही थी, लेकिन आंखों में सदियों का समंदर समेटे। उसके पिता ने दुकान चलाई थी, माँ गुजर गई थी कैंसर से। पलक अकेली लड़ती झगड़ती दुकान संभालती। ग्राहक आते कभी कोई उर्दू शायरी ढूंढने, कभी गुलजार की किताब लेने, लेकिन पलक का दिल किताबों से ज्यादा उन पन्नों में बसा था जो कभी लिखे न गए। वो इश्क को शब्दों में नहीं, नजरों में पढ़ती थी। उसी गली से गुजरता, सुबह 7 बजे, जब सूरज की पहली किरणें हवेलियों की दीवारों को छूती। वो रुकता नहीं, बस एक पल को साइकिल धीमी करता और पलक की दुकान की झलक लेता। पलक भी जानती थी, कभी कभी किताब समेटते हुए नजर मिला लेती। इश्क तो ऐसी ही चुप्पी में पनपता है, बिना शोर के, बिना वादों के। लेकिन दोनों के बीच एक दीवार थी, समाज की। शिव हिंदू, पलक मुस्लिम। दिल्ली की ये गलियां पुरानी हैं, यहाँ प्रेम आसान नहीं, पैगाम पहुंचना तो और भी मुश्किल। एक शाम मानसून की पहली बौछारें गिरी, आसमान फट पड़ा, सड़कें नदियां बन गई। शिव की साइकिल चेन टूट गई, ठीक पलक की दुकान के सामने। भीगते हुए वो अंदर घुसा। पलक ने देखा तो हंस पड़ी। डाकिया साहब, आज आपका पुलिंदा गीला हो गया, आओ चाय पियो। पहली बार इतने करीब। शिव ने कांपते हाथों प्याला थामा। बातें शुरू हुई बारिश की, दिल्ली की पुरानी हवेलियों की, किताबों की। पलक ने अपनी पसंदीदा किताब निकाली, मिर्जा गालिब की दीवान। इश्क का पैगाम तो गालिब ने लिख दिया, असल पैगाम बिना शब्दों का होता है, पलक कहा। शिव का हार्ट धक से रह गया। क्या पलक जानती थी उसके पैगाम को? बारिश रुकी नहीं, रात 9 बज गए। पलक ने कहा, रुक जाओ, बाहर तूफान है। शिव हिचकिचाया, लेकिन रुका। दुकान के पीछे छोटा सा कमरा था जहाँ पलक रहती। रात भर वो जागा। पलक ने पुरानी किताबें सुना दी, कभी गालिब की गजलें, कभी प्रेम की अनकही कहानियां। शिव ने अपना बचपन बताया, अनाथाश्रम की ठंडी रातें, साइकिल पर पहली चिट्ठी पहुंचाने की खुशी। पलक ने अपनी माँ को याद किया, जो आखिरी सांस में कह गई थी, इश्क मत छोड़ना, चाहे दुनिया रोके। सुबह होते ही शिव ने कहा, तुम्हारा पैगाम मैं समझ गया। लेकिन पलक ने सिर झुका लिया। पैगाम तो पहुंच गया, लेकिन रास्ता कांटों भरा है। दिन बीते, शिव अब रोज रुकने लगा, कभी एक किताब खरीदकर, कभी चाय पीने। लेकिन गली में फुसफुसाहटें शुरू हो गई। पलक के चाचा, जो मस्जिद के इमाम थे, ने सुना तो गुस्सा हो गए। हमारा घर, हमारी औलाद। उन्होंने पलक को घर बिठा दिया। डाकिया बाबू को चेतावनी दी, अपनी साइकिल आगे बढ़ाओ। शिव टूट गया, रातें कटने लगी बेचैनी में। एक रात चांदनी में उसने एक लिफाफा बनाया, अंदर लिखा, इश्क का पैगाम कोई डाकिया नहीं रोक सकता, वो दिल से दिल तक जाता है, मिलो एक बार। लिफाफा पलक को पहुंचा दिया एक बच्चे के हाथों। पलक ने पढ़ा तो आंसू बहने लगे, लेकिन डर था, चाचा की सख्ती, गली की नजरें। फिर भी एक रात वो चुपके से दुकान पर पहुंची। शिव इंतजार कर रहा था, पलक भाग चले, नई जिंदगी शुरू करें। पलक ने हाथ थामा, लेकिन कहा, इश्क भागने से नहीं, लड़ने से जीता है। पहले अपने परिवार को मना लो, अपने दोस्तों को, गली को। शिव ने फैसला किया और अगले दिन मस्जिद के बाहर खड़ा हो गया, हाथ में एक खुला लिफाफा जिसमें दोनों के पैगाम लिखे थे। गली इकट्ठी हो गई। चाचा गुस्से में आए, लेकिन शिव बोला, इमाम साहब, ये पैगाम अल्लाह का है, प्रेम में कौन सी किताब दीवार बनाती है। गालिब ने कहा, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। हम दोनों काम के हैं, एक डाकिया, एक किताबी। बस पैगाम को जगह दो और हमारे रिश्ते को कबूल करके आशीर्वाद दो। गली सन्न रह गई। चाचा की आंखें नम हो गई। उन्होंने पलक को बुलाया, बेटी, अगर ये पैगाम सच्चा है तो हम नहीं रोकेंगे, लेकिन वादा करो, इश्क को कभी मत मारना। पलक और शिव ने सिर झुकाए। गली ने तालियां बजाई। आज वो दोनों साथ हैं। दुकान अब इश्क का पैगाम नाम से चलती है, किताबों और चिट्ठियों की। शिव अब भी साइकिल चलाता है, लेकिन अब उसके कंधे पर पलक का हाथ होता है। पैगाम पहुंच गया, ना लिफाफे से, ना डाक से, बस 2 दिलों की धड़कन से। दिल्ली की वो गली अब प्रेम की मिसाल है। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। सब ऊपर वाले पर छोड़ दे, तो निभा सच्ची प्रीत। कहते प्रवीण, शिव निस्वार्थ रहो, अवश्य जाओगे जीत।